जो भाई आपका फ़ोन आया है, कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। राज भाई आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए हैं, आपसे पर्सनल बात करना चाहते हैं, अर्जेंट बात करना चाहते हैं। ओनली 1 मिनट का समय निकाल लीजिए, बात कर लीजिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल राज भाई, कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। कुछ पर्सनल बात करना है, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए।